हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, आप जब भी फ़ोन पर बात करते हैं या म्यूजिक सुनते हैं या मूवी देखते हैं तो दोस्तों आपके फ़ोन में बहुत ही आवाज़ कम आता है, बहुत ही कम साउंड रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे अपने फ़ोन की आवाज़ को आप बूस्ट करेंगे, और वो भी एकदम जेन्युइन तरीके 100% वर्किंग तरीके से। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ये वीडियो बहुत ही शानदार और बहुत ही कमाल की होगी। बने रहिएगा वीडियो में, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अपने प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार में आपको सर्च कर लेना है साउंड बूस्टर। इसको जैसे साउंड बूस्टर आप सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऐप आएंगे। ये कोई ऐप वर्किंग नहीं होता है, तो दोस्तों वर्किंग के लिए ये मतलब हम लोग यूज भी करते हैं इसको। तो साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम, साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम, इस वाले ऐप को आपको डाउनलोड करना है। इसको 10 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया है, मैं भी इसको यूज़ करता हूँ। देखिए मैं डाउनलोड करके रखा हूँ, इसको ओपन करूँगा। इसको जैसे प्ले स्टोर में आकर इसको डाउनलोड कर लेना, और हम डाउनलोड करके रखे हुए हैं तो इसको ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे दोस्तों ये ओपन हो रहा है। ये ओपन हो गया और ये ऐड है, इसको स्किप कर देंगे। इसको ओपन होने के बाद दोस्तों आप देखेंगे तो आपको यहाँ बहुत ही सिंपल इसका डिफरेंशियरिंग देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ कोने 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको 3 ऑप्शन देखने को मिलता है, 2 ऑप्शन शेयर और सेटिंग का। सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, और जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। आपको सबसे ऊपर देखने को मिल रहा होगा बूस्ट सेटिंग। तो यहाँ मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सेट टू ये 60%, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे क्लिक करेंगे ये ऐड है, इसको स्किप कर देंगे। जैसे दोस्तों मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ बहुत सारे आपको परसेंटेज में ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपका ये 60 पे सेलेक्ट होगा, इसको 80 पे कर लेंगे, 80 पर। इसको 80 पे सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब बैक आएंगे, आपकी ये सेटिंग हो जाएगी। इसको जैसे अब देखिए यहाँ जैसे आप मेन इंटरफेस पे आएंगे बैक, तो यहाँ इसको आवाज़ को इंक्रीज करने के लिए देता है। तो आपको मैं दिखा रहा हूँ कि कैसे इस आवाज़ को घट रहा है बढ़ रहा है। चलिए इसको 0 कर देते हैं। 0 करने के बाद दोस्तों आएंगे अपने यूट्यूब में आने के बाद दोस्तों अब यहाँ हम आपको आवाज़ सुना के दिखा दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए ये मेरा वीडियो है, इसमें आवाज़ अभी आपको नॉर्मली सुना रहे हैं आपको दिखाने के लिए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देखिए ये नॉर्मली आवाज़ है, और जब इसको बूस्ट करेंगे, यहीं इस वीडियो को रोक देते हैं और फिर बूस्ट करते हैं आवाज़ को, देखते हैं कोई अंतर है कि नहीं। तो देखिए मैंने एक गाड़ी खरीद ली और सिर्फ एक फोन की मदद से ऐड आ गया। इसको ऐड को स्किप होने देंगे। ऐड को स्किप करेंगे तो देखिए इसको मैं बूस्ट करके थोड़ा सा परसेंटेज को बढ़ा दे रहा हूँ। देखिए इसको 40 में कर दे रहा हूँ, 50 करने के बाद दोस्तों अब फिर उसी वीडियो को ओपन करेंगे। जैसे मान लीजिए यही वीडियो आपको सुनाए हैं, फिर इसको ओपन करेंगे। बूस्ट करने के बाद थोड़ा वॉल्यूम दे देंगे, वॉल्यूम 0 किए, स्क्रॉल करते नीचे आएंगे। ऐसे दोस्तों तो आवाज़ बढ़ जाती है। देखिए अब कितना ज़्यादा आवाज़ आपका बूस्ट हुआ है, इंक्रीज हुआ है। तो ऐसे दोस्तों आप अपने फ़ोन में अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। इसको जितना बूस्ट करेंगे ये आवाज़ को बूस्ट करता जाएगा, जितना पे आप सेट करना चाहेंगे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मेन इंटरफेस पे जब इस ऐप को खोलेंगे तो मेन इंटरफेस पे दिखाई देगा। तो ऐसे दोस्तों आप अपने फ़ोन में आप अपने आवाज़ को बूस्ट कर सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।